Hello students. So today we will start the new chapter. और चैप्टर का नेम क्या है? O sound. तो आज हम O sound वाले वर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में. Let's start the chapter. O sound. Read aloud. R-O-D, rod. P-O-D, pod. F-O-X, fox. D-O-X, fox. L-O-G, log. D-O-G, dog. T-O-Y, toy. B-O-Y, boy. तो ये कौन सी साउंड आ रही है? O की साउंड. नाउ वी विल डू मोर वर्ड्स O साउंड वाले हम और पढ़ेंगे, जैसे O-D. तो C-O-D, code. M-O-D, mode. P-O-D, pod. R-O-D, road. S-O-D, sewed. अब आते हैं O-Y वाले वर्ड्स. B-O-Y, boy. T-O-Y, coy. T-O-Y, toy. J-O-Y, joy. S-O-Y, soy. फिर आता है O-G वाले वर्ड्स. B-O-G, bog. C-O-G, cog. D-O-G, dog. F-O-G, fog. H-O-G, hog. अब आते हैं O-P वाले वर्ड्स. C-O-P, cop. H-O-P, hop. L-O-P, lop. M-O-P, mop. P-O-P, pop. जाएंगे O-T वाले वर्ड. C-O-T, cot. D-O-T, dot. G-O-T, got. H-O-T, hot. J-O-T, jot. Now O-B वाले वर्ड. C-O-B, cop. H-O-B, hop. J-O-B, job. M-O-B, mop. R-O-B, rob. Now circle the correct picture. अब हमें करेक्ट पिक्चर को सर्कल करना है. अब हमारे पास ये वर्ड है. वर्ड को देखकर हमें बताना है कि ये कौन सी पिक्चर पे फिट है. तो देखो H-O-T, hot. तो हॉट मतलब हॉट गरम. तो गरम क्या है यहाँ पर? सन. तो दिस इज अ H-O-T, hot. D-O-G, dog. डॉग सबको पता है डॉग कौन होता है. डॉग इज द फेथफुल एनिमल. डॉग कुत्ते को कहते हैं. तो वेयर इज द डॉग है? यहाँ पर है डॉग. P-O-T, पॉट. अब हमें पॉट ढूंढना है यहाँ पर. तो इसमें पॉट कहाँ है? दिस इज अ पॉट. L-O-G, लॉग. लॉग लॉग होती है लकड़ी. तो कहाँ है यहाँ पर लॉग? दिस इज लॉग. P-O-X, box. Where is the box here? This is a box. Now make a new word by changing the beginning sound. अब हमें क्या करना है? नया वर्ड बनाना है साउंड को चेंज करके. थोड़ा सा वर्ड चेंज कर देंगे लेकिन साउंड ओ की ही रहनी चाहिए. ठीक है. तो यहाँ पर वर्ड है B-O-Y, बॉय. थोड़ा सा साउंड चेंज होगी. ये क्या है? बॉक्स. तो हम यहाँ लिखेंगे B-O-X, बॉक्स. ये क्या है? P-O-D, पॉड. अब हम फिर से इस वर्ड को चेंज कर देंगे. P-O-D, पॉड. अब हमें एक जैसा वर्ड चाहिए. R-O-D, रॉड. दिस इज C-O-T, कॉट. और ये क्या है? पॉट. तो P-O-T, पॉट. H-O-P, हॉप. तो ये क्या है? M-O-P, मॉप. F-O-G, hog. एंड ये क्या है? D-O-G, dog. Now look, think and pick the correct words. अब हमें इसमें देखना है पिक्चर किसकी है और फिर यहाँ पर हमें टिक करना है. दिस इज अ पिक्चर ऑफ काउ. तो हम यहाँ पे टिक कर देंगे काउ पर. ये किसकी पिक्चर है? दिस इज अ पिक्चर ऑफ बॉय. दिस इज अ पिक्चर ऑफ टॉय. एंड दिस इज अ पिक्चर ऑफ रॉड. तो जिसकी पिक्चर है उसको देख के हमें उसकी स्पेलिंग पर टिक करना है. नाउ कम्स टू दी रीड एंड राइम. रीड एंड राइम. अब हम राइम पढ़ेंगे जिसमें ओ साउंड वाले वर्ड्स भी होंगे. The fox
jogs. He sits on a log. She is hot. Besides another ox. She is not hot. अब इसमें क्या बना हुआ है? ने कहा जो फॉक्स है वो क्या कर रही थी? जॉग कर रही थी, जॉगिंग कर रही थी। और वो कहाँ पर बैठी? एक बड़े से लॉग पर बैठ गई। तो उस वो बहुत ही गर्म था। वो ऑक्स के नीचे बैठी हुई थी। शी इज नॉट हॉट, और वो गर्म नहीं थी। तो ये देखो, दिस इज लॉग, दिस इज फॉक्स एंड दिस इज ऑक्स। तो पिक्चर बनी हुई है ना। तो ऐसे ही आपको इस राइम को पिक्चर देखकर याद करना है। तो और ये एक्सरसाइजेस को कंप्लीट करना है। So I hope you all have understood this chapter. We will meet in the next video. Bye bye. Take care. Thank you.